मास्क उतार दे। आज ज़बरदस्त मौसम है और हम दोस्तों के साथ आए हैं एंजॉय कर। आप सब आए थे जी आपका आज सामने और मेरे दोस्त हैं आप साहब स्पेशल आए मिलने के लिए और मौसम भी ज़बरदस्त था। और अभी हम विजिट कर रहे हैं गौरी। तो आप सब गौरी 7 में भी खड़े हैं और ज़बरदस्त मौसम। जगह भाई दिखाए नहीं ये मौसम कैसा है? बहुत ही प्यारा मौसम है। अपना भी इधर है नहीं मैं अपना नहीं दूँ। जो गर्मी जो है ना बहुत ज़्यादा पड़ रही थी, लेकिन अभी माशाल्लाह बारिश हुई है तो बड़ा अच्छा मौसम हो गया। मकान पे कम शम जारी है थोड़ा के हाँ नहीं इधर रुके। अच्छा नहीं आज के खाने ना के प्रोग्राम है के खासो कढ़ाई शढ़ाई चल सी और मौसम बन गया वैसे कढ़ाई आओ साहब कह रहे स्पेशल जुड़ी है कढ़ाई होए कढ़ाई अच्छा। कढ़ाई दोबारा क्योंकि मौसम जो उस तरह ना बन गया मौसम बड़ा जबरदस्त हो ते ये जी बिजली पई सी को दिल तुसा ना तड़ गया सी कोई नहीं के तड़ गया बहुत ये सब तड़ गया ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਬੜਾ ਕੇ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਿ सर आज ते मैं ना के मजा आसी ਚਨੇ ना ना आज सच्ची है तो कहिए जनाब बस यकीन करो आज थोड़े ना मुकाबला करने मजा आसी